ये इसका मॉडल नंबर है। मेरे पास एक ये 40 इंच का टीवी है, किसी ने जुगाड़ लगा रखा था साउंड का। अब मैंने क्या किया है, इसका जेन्युइन साउंड आईसी बिल्कुल रिपेयर कर दी है, ये आईसी चेंज कर दी है। और ये देखो मैं अलग से साउंड लगा के चेक कर रहा हूँ, क्योंकि इसने तो सारा ये काट पीट रखा है। ये देखो सारा काटा हुआ है और ये साउंड बिल्कुल परफेक्ट आ गया है। मैं आपको दिखाता हूँ, अभी देखना। पिक्चर ऑन हो गई है, ये लाइट आ गई है, बिल्कुल ओके हो गया। ये साउंड आ रहा है। अब 100% प्योर हाइलुरोनिक एसिड के साथ जो मॉइस्चराइज रखे लॉन्ग बने रहिए वीडियो में।